हाल ही में वायरल हो रहे इस वीडियो में देखा जाता है कि एक डॉल्फिन अपने ही ट्रेनर को 2 टुकड़ा कर देती है। लेकिन आखिर क्यों, चलिए जानते हैं। दरअसल यह वीडियो जेसिका नाम की एक लड़की की है जो पिछले 7 साल से एक मरीन ट्रेनर थी, जो मरीन पार्क में जायंट डॉल्फिन को ट्रेन करती थी और उसके साथ शो भी करती थी, और पिछले 4 साल से एक जायंट डॉल्फिन को ट्रेन कर रही थी। और उन्हें ऐसा लगता था कि उन दोनों के बीच एक बहुत ही अच्छी दोस्ती है, क्योंकि वह 4 साल से उसके साथ बहुत सारे शो कर चुकी थी। लेकिन ग्रैंड फिनाले के दिन कुछ ऐसा हुआ जो सभी के दिल दहला दिया। शो के टाइम जेसिका ने फिनाले की घंटी बजाई, जिसके बाद डॉल्फिन को जंप करनी थी, लेकिन इसके बजाय डॉल्फिन जेसिका के ऊपर लपक गई और 2 टुकड़ा टुकड़ा कर दिया। इससे एक चीज जरूर पता चलता है कि जंगली जानवर और जंगली मछलियां से इंसानों की दोस्त कभी